क्यों मनोज शर्मा? मनोज शर्मा, शर्म नहीं आ रही है? तुम यहाँ सो रहे हो और उसको भी बिगाड़ रहे हो, तो क्या कर रहे हो? नहीं, ये बैठे थे तुम? मुझे यहाँ 10 मिनट हो गया और तुम्हारा 10 मिनट से वीडियो बन रहा है। शर्म नहीं आ रही है? झूठ बोल रहे हो। कोई आ जाए ये चाकू लेके तुम्हारी ये राइफल ले जाए, शर्म नहीं आ रही? वो सेट पटका हुआ है वहाँ टेबल पे और झूठ बोल रहे हो। मैं ये फुटेज निकालूंगी, कैमरा लगा हुआ है, ठीक है? मैं देख लूंगी ना। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।